हम्म। उसका ब्लड प्रेशर मेरा हाई है और रात बहुत आते हैं, रात में थोड़ा सा भी सोता हूँ जी। रटने लगते हैं। आपका वजन कितना है क्या गुप्ता जी? आपका वजन कुछ ज्यादा है? मेरा वेट है लगभग 75 किलो का। 75 किलो? 90 केजी है। ठीक है जी। गुप्ता जी, अमूमन देखा गया है खराटे जब वजन कुछ ज्यादा होता है, जो हम लोग की लाइफ स्टाइल होती है, जो हम लोग जंक फूड खाते हैं, चलना फिरना और दौड़ना बहुत कम हो जाता है, उसकी वजह से वजन बढ़ने के साथ में खराटों की मात्रा भी बढ़ जाती है। खराटे केवल आवाज की नहीं है, केवल आवाज के लिए हम नहीं उतना परेशान होते हैं, जो उनका प्रभाव स्वास्थ्य पे पड़ता है। ऐसे मरीजों में दिन के समय सुस्ती ज्यादा रहती है, बैठे बैठे सो जाते हैं, अगर गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं या कोई चीज चला रहे हैं उसके बीच में नींद आ जाती है, टीवी देख रहे हैं तो नींद आ जाती है, दिन के समय थकान बनी रहती है, सुस्त बने रहते हैं, मुंह का सूखापन रहता है, रात को कई बार उठ के पेशाब के लिए जाना पड़ता है, और समय के साथ में ब्लड प्रेशर, डायबिटीज, थायराइड की प्रॉब्लम, जैसा भी बताया, कुछ लोगों को फालिज मार जाता है, जैसे पैरालिसिस कहते हैं। और अक्सर आपने सुना होगा सोते समय एकदम से हार्ट फेल हो गया। एक्चुअली सोते समय उतना हार्ट फेल नहीं होता जितना सांस की नली बंद रह जाती है और दिमाग खोल पाता है, उसकी वजह से इस तरह की परेशानियां हो जाती हैं। जैसा आपने पूछा, इसके लिए पॉलीसोनोग्राफी एक जांच होती है जिसे स्लीप स्टडी कहते हैं, रात भर की जांच होती है, उससे मालूम पड़ता है कि एक्चुअली खर्राटों से आपके स्वास्थ्य के ऊपर क्या प्रभाव पड़ रहा है। अगर उसके विषय में प्रभाव पड़ रहा है, ऑक्सीजन कम हो रही है, दिमाग में नींद पूरी नहीं हो रही है, हार्ट रेट बढ़ रही है, ब्लड प्रेशर बढ़ रहा है, ऑक्सीजन की मात्रा कम हो रही है, तो इसका एक निदान होता है, वो हम लोग करते हैं। डॉक्टर कक्कड़, मैं बस एक चीज जानना चाहूंगा, जो खराटे आप बता रहे हैं, इसका मतलब हमको तो लगता था खराटे एक जीवन का हिस्सा है, सामान्य सी प्रक्रिया है, पर अगर ऐसा है तो इसका मतलब क्या खराटे जब हम लोग स्टडी करते हैं आप ऐसा, तो उसमें उसको डिमार्केट करते हैं कि ये खराटे सीरियस है, ये खराटे नॉन सीरियस है, क्या ऐसा भी होता है? हाँ, बिल्कुल ऐसा होता है। अगर उसमें केवल आवाज आ रही है, साउंड प्रोड्यूस हो रही है, तो इसका मतलब है, और उसके वजह से कोई ऑक्सीजन नहीं कम हो रही है बॉडी में और दिमाग बार बार उठ नहीं रहा है, उनका स्लीप का आर्किटेक्ट मेंटेन है और प्रॉपर स्लीप आ रही है, तो ऐसे लोगों को घबराने की जरूरत नहीं है। उनको किसी निदान की या किसी जांच की आवश्यकता और चीजों की आवश्यकता नहीं। लेकिन अगर वो खराटे ऐसे ले रहे हैं और उसमें बीच में रुकावट हो रही है, पॉज हो रहा है, जो ये पॉज हो रहा है, इसका मतलब है सांस की नली धीरे धीरे पार्शियली ऑब्स्ट्रक्ट करी, इसको हम लोग हाइपर एपनिया कहते हैं। एपनिया का मतलब है कंप्लीट ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ एयरवेज, और ऑक्सीजन कंप्लीटली डिप कर जाती है, जो 96, 97, 98 होनी चाहिए, वो 80 के नीचे चली जाती है। एंजाइना में क्या होता है, अगर हार्ट को ऑक्सीजन कम मिलती है उसको एंजाइना कहते हैं, अगर वो कंप्लीटली ब्लॉक हो जाती है उसको हार्ट अटैक कहते हैं। इसमें साइक्लिक ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा है, एंजाइना में लगातार ऑक्सीजन कम होती है, इसमें रुक रुक के ऑक्सीजन कम होती है, और बॉडी के जितने पार्ट्स हैं, हार्ट है, लंग है, किडनी है, सबको एंजाइना होता है। एक तरह का एंजाइना बोलेंगे जो हार्ट के, बॉडी के सारे पार्ट्स को हो रहा है, और उसका प्रभाव पूरे बदन के स्वास्थ्य के ऊपर पड़ रहा है। ये तो बहुत ही सीरियस बात है, क्योंकि सही बात है भाई, इतना मेरे ख्याल से बहुत सारे डॉक्टरों को भी नहीं पता होगा कि खराटे एक बहुत सामान्य सी चीज ली जाती है। हमको कुछ आइडिया दे सकते हैं कि अगर आप जब स्टडी करते हैं तो कितने % खराटे एक साधारण या हार्मलेस निकलते हैं और कितने % उसमें से आपको ऐसे निकलते हैं जिसका इलाज जरूरी है? कुछ अगर 100 लोगों के खराटे के मरीजों में हम लोग देखते हैं तो 40 से लेकर के 60% के लोगों के बीच में, इतना वेरिएशन इसलिए है क्योंकि स्टडी बहुत कम होती हैं, इतने के बीच में लोगों को पैथोलॉजिकल होते हैं जिसमें कि इलाज की जरूरत होती है। स्पेशली एज बढ़ने के साथ में ये परेशानी बढ़ती है। ये परेशानी शुरू होती है 30-35 साल की उम्र से, और जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है मसल टोन कम होती जाती है और धीरे धीरे उसके ऊपर प्रभाव पड़ता है और खराटों की मात्रा बढ़ती है। आदमियों में ये मात्रा ज्यादा होती है खराटों में, और लेडीज में हाफ होती है, लेकिन मीनोपॉज के बाद में, 50 साल की उम्र के बाद में आदमी और औरतें बराबर से खराटे लेने लगती हैं।